इस गिलहरी ने जैसे ही इस लड़की का हाथ पकड़ा तो पहले ये लड़की थोड़ा डर गई कि कहीं ये मुझे काट ना ले, लेकिन नहीं, ये गिलहरी इस लड़की को कहीं लेके जाने लगी। गिलहरी ने इसे जैसे पकड़ा था, जैसे इंसान का हाथ पकड़ता है। गिलहरी थक जाए तो रुक भी जाए और फिर आगे की ओर लड़की को लेके चल पड़े। और देखते ही देखते गिलहरी एक पेड़ के पास पहुंच गई और उधर बैठ गई। लड़की को लगा था कि ये पेड़ पर चढ़ने के लिए बुला रही थी, तो लड़की इसे पेड़ पर रख देती है, लेकिन नहीं, कहानी में तो ट्विस्ट अभी आने वाला था, क्योंकि गिलहरी लड़की को भी साथ बुलाती है। और जैसे ही थोड़ी देर में लड़की ऊपर चढ़ जाती है तो ये गिलहरी लड़की को बहुत बड़ा सरप्राइज देती है। और सरप्राइज में गिलहरी इस लड़की को अपना घर तो दिखाती ही है, लेकिन वो इसे थोड़े समय पहले जन्मे बच्चों से भी मिलाती है, जिससे कि ये लड़की इमोशनल भी हो जाती है। इसलिए मैं अभी भी यही सोच रहा था, आखिरकार इस गिलहरी ने इस लड़की पर इतना भरोसा कैसे कर लिया था।